इस लड़की को जंगल में एक छोटा लोमड़ी का बच्चा मिला। बच्चा बहुत छोटा था और उसे माँ की जरूरत थी जो उसकी देखभाल कर सके। लड़की को लगा कि उसे ऐसी जगह ले जाना चाहिए जहाँ उसकी सही देखभाल हो सके, इसलिए वह उसे चिड़ियाघर ले गई जहाँ कई लोमड़ियाँ थीं। लड़की को उम्मीद थी कि कोई लोमड़ी इस बच्चे को अपना लेगी और उसकी देखभाल करेगी, लेकिन जब उसने उसे लोमड़ियों के पास छोड़ा तो उन्होंने उसे अपनाने से इनकार कर दिया और दूर भागने लगी। बच्चा उनके पीछे पीछे भागता रहा, लेकिन किसी ने उसे नहीं अपनाना। यह देखकर लड़की को बहुत दुख हुआ, इसीलिए उसने उसे अपने पास रखने और पालने का फैसला